ભારતે ન્યુક્લિયર પાવર બનાવનારા વડાપ્રધાન વાજપેયીનું 93 વર્ષે નિધન થયું છે. તેમણે ભારતને પરમાણુ શક્તિ સંપન્ન રાષ્ટ્ર બનાવવાની સાથે અમેરિકાના સંબંધોને તણાવમુક્ત બનાવ્યા. અમેરિકાએ આ પરીક્ષણો બાદ ભારત સાથે વાતચીત બંધ કરતા અનેક પ્રતિબંધો પણ લગાવ્યા હતા. આમ છતાં વાજપેયીજીએ પાછલા રસ્તે તાત્કાલિક પ્રમુખ બિલ ક્વિન્ટન સાથે મિત્રતાપૂર્વક વાતચીત ચાલુ રાખી. તેમનું જ પરિણામ હતું કે વર્ષ 2000માં ક્લિન્ટન ભારત આવ્યા હતા. અટલ દુનિયામાં 3 વખત વડાપ્રધાન એક હિન્દુવાદી નેતા તરીકે યાદ રહેશે. તેણે પાકિસ્તાન સાથે પરમાણુ હથિયારોની રેસ શરૂ કરી, પરંતુ રાજનેતા તરીકે તેમણે સરહદની બંને બાજુએ શાંતિના અર્થાત પ્રયત્ન પણ કર્યા હતા. તેના માટે જ તેઓ 1999માં બસ્તીને લાહોર પણ ગયા હતા. ત્યારે ગાર્ડિયન્સને ત્યાં સુધી કહ્યું કે અટલે દુનિયાને બ્લેક એન્ડ વ્હાઇટ લેન્સથી જોવા માટે મજબૂર કરી. પથ્થર કી છાતી મેં ઉગાયા નવ અંકુર ઝરે સબ પીલે પાત કોયલ કી કુહક રાત પ્રાચી મેં અરુણિમા કી રેખ દેખ પાતા હું ગીત નયા ગાતા હું ગીત નયા. અટલજી મોટાભાગનો સમય વિપક્ષમાં રહ્યા. લાંબા સમય સુધી વિપક્ષમાં રહેનારા મોટાભાગના નેતાઓ તીવ્ર કટાકાર અને કડવું બોલવાળા થઈ જતા હોય છે. અટલજી નકારાત્મક વિચારોથી ને સંપૂર્ણપણે અલગ રહ્યા. તેમણે શાસક પક્ષ પર ઘણીવાર ગંભીર આક્રમણ પણ કર્યા. તેમના સચોટ વ્યનબાણો પર કોઈ વિચલિત તો થઈ શકે, પરંતુ દુઃખ નહીં થતું. આટલું જ નહીં, સંઘનો સંબંધ ચર્ચાનો વિષય રહ્યો છે. ભગવાન રામને કહા હતા, मैं मृत्यु से नहीं डरता, अगर डरता हूं तो बदनामी से डरता हूं, लोकापवाद से डरता हूं. અટલ બિહારી વાજપેયીના વ્યક્તિત્વમાં છલ આવરણ નહીવત હતું. તેઓ મસ્ત મોલા હતા, પરંતુ સાર્વજનિક જીવનમાં શાલીનતા પણ જાળવી રાખતા હતા. દરેક પરિસ્થિતિમાં તેમનું આચરણ સહજ રહેતું હતું. લાંબા સમય સુધી તેમની સાથે રહેલા લાલકૃષ્ણ અડવાણી, તેમના નજીકના સહયોગીઓ અને કેટલાક લેખકોએ અટલજી સાથે જોડાયેલા રસપ્રદ કિસ્સાઓ સમયાંતરે શેર કર્યા છે. અટલજી એવું વ્યક્તિત્વ હતા કે ચૂંટણી હાર્યા પછી ફિલ્મ જોવા ચાલ્યા જતા હતા. એક વાર અમેરિકા ગયા તો ત્યાં લાઇનમાં જોડાય અને ડિઝનીલેન્ડની ટિકિટ લીધી અને જૂની મજા પણ માણી હતી. પંડિત નહેરુ પણ અટલજીથી પ્રભાવિત હતા. તેમની ભાષા શૈલીથી અડવાણીજીને ઘણો કોમ્પ્લેક્સ રહેતો હતો. મેં શરજી કા ભી નામ નહીં લેના ચાહતા, લેકિન પાર્ટી તોડકર સત્તા કે લીએ નયા ગઠબંધન કરકે અગર સત્તા હાથ મેં આતી હૈ તો મેં એસી સત્તા કો ચીમટે સે ભી છૂના પસંદ નહીં. વર્ષ 2019માં અયોધ્યા આંદોલન માટે સમર્થન મેળવવા અડવાણીજીએ રામરથ યાત્રાની શરૂઆત કરી. ત્યારબાદ મીડિયાએ અડવાણીજી અને અટલજીને જુદી જુદી રીતે રજૂઆત કરવાનું શરૂ કરી દીધું. અટલજીને ઉદાર ગણાવવામાં આવ્યા અને અડવાણીજીને કટ્ટર હિન્દુ. શરૂઆતમાં મને તેનાથી ઘણી પીડા થઈ, કેમ કે આ વાસ્તવિકતાથી સાવ ઉલટું જ હતું. મારી આ ચિંતાથી વાકેફ પક્ષના અમુક સાથીઓએ મને કહ્યું, આ સમસ્યાની ચિંતા ન કરો, આનાથી ભાજપને બંને છબીઓનો ફાયદો થશે. એક નેતા ઉદાર છે અને બીજા કટ્ટર હિન્દુ. ત્યારે 1955માં પક્ષમાં મુંબઈ અધિવેશનમાં આવો જ સંદેશ નીકળ્યો. પક્ષ પ્રમુખના નામે મેં આગામી સાંસદીય ચૂંટણી માટે અટલજીને ભાજપના વડાપ્રધાન પદના ઉમેદવાર જાહેર કરી દીધા હતા. 40 સાલ કા મેરા રાજનીતિક જીવન ભૂલી કિતાબ હૈ, लेकिन जनता ने जब भारतीय जनता पार्टी को सबसे बड़े दल के रूप में समर्थन दिया तो क्या जनता की अवज्ञा होनी चाहिए? संघ के संबंध में कोट चरण बढ़ रहे थे की ओर निरंतर, कोट
कोटि चरण बढ़ रहे ध्येय की ओर निरंतर के शव के या जीवन तप की यह पवित्रतम धारा सात सहस ही नहीं तरेगा इससे भारत सारा। यह नवगंगा तोड़ चली है बाधाओं की कारा, एक जन्म क्या यहाँ पूर्ण पशुबल ने सिर दे मारा, भू पर नहीं कोटि हृदयों में इसकी धार प्रबल है, इसे बांध रखने का पापी यत्न हुआ निष्फल है। तोड़ हिमालय चीर जटाए चली सिंधु की ओर, नगर प्राम नगर ग्राम पुर डगर डुबाती इसका ओर न छोड़, किसने ऐसा दूध पिया जो रोके गति तूफानी, यह जीवन का ज्वार चली उफनाती प्रखर जवानी, युवक हार जाते हैं लेकिन यौवन कभी न हारा, एक निमिष की बात नहीं है चिर संघर्ष हमारा, पृथ्वीराज की आंखें जाती स्वप्न उनके जाते, भर जाते हैं घाव दाग पर सदा मिट रह जाते, यह जनगंगा जनजीवन का कलमश कलुष भाती, जो डूबा से पार हो गया मुक्ति लुटाती जाती, मृत में जीवन और जीवितों में ज्वाला सुलगाती, कष्ट भद्र माँ के मंदिर को पुनः पवित्र बनाती, इसके सम्मुख सम्राटों के मस्तक नत होने को, इसके तट पर राज्य बिगड़ने को बनने को, पुण्य पूर्वजों के पौरुष का यह प्रतिफल है, पुण्य पूर्वजों के पौरुष का यह प्रतिफल है, सृष्टि काल का स्नेह प्रलय का आकुल जल है, कोटि बिंदु बह रहे सिंधु का आगम रूप धर, कोटि चरण बढ़ रहे ध्येय की ओर निरंतर। इस सदन में एक एक व्यक्ति की पार्टियां, एक एक व्यक्ति की पार्टी, और वो हमारे साथ हमारे खिलाफ जमघट करके और हमें हटाने का प्रयास कर रहे हैं, उन्हें प्रयास करने का पूरा अधिकार है, मगर है वो एक व्यक्ति की पार्टी, एकला चलो रे, और चलो एकला अपने चुनाव क्षेत्र से और दिल्ली में आकर हो जाओ इकट्ठे रे। किस लिए इकट्ठे हो जाओ? देश के भले के लिए। स्वागत है, हम भी अपने ढंग से देश की सेवा कर रहे हैं, और अगर हम देशभक्त न होते और अगर हम निस्वार्थ भाव से राजनीति में अपना स्थान बनाने का प्रयास न करते, और हमारे इन प्रयासों के पीछे 40 साल की साधना है, ये कोई आकस्मिक जनादेश नहीं है, कोई चमत्कार नहीं हुआ है, हमने मेहनत की, हम लोगों में गए हैं, हमने संघर्ष किया है, पार्टी 365 दिन चलने वाली पार्टी है, ये कोई चुनाव में कुकुर मुक्के की तरह से खड़ी होने वाली पार्टी नहीं। पाकिस्तान का जैसे जन्म हुआ है अमेरिका उसकी पीठ थपथपाता रहा है, सचमुच में देश का बंटवारा साम्राज्यवादियों की चाल थी, शीत युद्ध का सहारा लेकर और ये सोच करके पाकिस्तान साम्यवाद के विरुद्ध एक मोर्चा बनेगा, अमेरिका ने उसे शस्त्र दिए, समझौता किया, जब पहला अमेरिका का और पाकिस्तान का समझौता हुआ था तो देश में व्यापक रोष पैदा हुआ था, वो राष्ट्रीय संकल्प को प्रकट करती कविता है, एक नहीं दो नहीं करो बीसों समझौते हैं, जो पाकिस्तान से कहा गया है, एक नहीं दो नहीं करो बीसों समझौते पर स्वतंत्र भारत का मस्तक नहीं झुकेगा, अगणित बलिदानों से अर्जित यह स्वतंत्रता, अगणित बलिदानों से अर्जित यह स्वतंत्रता, शुश्वेद शोणित से चिंचित यह स्वतंत्रता, त्याग तेज तप बल से रक्षित यह स्वतंत्रता, दुखी मनुजता के हित अर्पित यह स्वतंत्रता, इसे मिटाने की साजिश करने वालों से कह दो चिंगारी का खेल बुरा होता है, इसे मिटाने की साजिश करने वालों से कह दो चिंगारी का खेल बुरा होता है, औरों के घर आग लगाने का जो सपना वह अपने ही घर में सदा खड़ा हो, अपने ही हाथों तुम अपनी कब्र न खोदो, अपने ही हाथों तुम अपनी कब्र खोदो, अपने पैरों आप कुल्हाड़ी नहीं चलाओ, ओ नादान पड़ोसी अपनी आंखें खोलो, आजादी अनमोल न इसका मोल लगाओ, पर तुम क्या जानो आजादी क्या होती है, पर तुम क्या जानो आजादी
क्या होती है, तुम्हें मुफ्त में मिली न कीमत गई चुकाई। अंग्रेजों के बल पर दो टुकड़े पाए हैं, मां को खंडित करते तुमको लाज ना। अमरीकी शस्त्रों से अपनी आजादी को दुनिया में कायम रख लोगे यह मत समझो, अमरीकी शस्त्रों से अपनी आजादी को दुनिया में कायम रख लोगे यह मत समझो, 10-20 अरब डॉलर लेकर आने वाली बर्बादी से तुम बच लोगे ये मत समझो। धमकी जिहाद के नारों से हथियारों से कश्मीर कभी हथियार लोगे ये मत समझो, हमलों से अत्याचारों से संहारों से भारत का शीश झुका लोगे ये मत समझो। अमरीकी शस्त्रों से अपनी आजादी को दुनिया में कायम रख लोगे ये मत समझो, 10-20 अरब डॉलर लेकर आने वाली बर्बादी से तुम बच लोगे ये मत समझो, धमकी जिहाद के नारों से अत्याचारों से हथियारों से कश्मीर कभी हथियार लोगे ये मत समझो, हमलों से अत्याचारों से संहारों से भारत का शीश झुका लोगे ये मत समझो। जब तक गंगा की धार सिंधु में ज्वार, अग्नि में जलन, सूर्य में तपन शेष, स्वातंत्र समर की वेदी पर अर्पित होंगे अगणित जीवन यौवन अशेष, अमरीका क्या संसार भले ही हो विरुद्ध, कश्मीर पर भारत का ध्वज नहीं झुकेगा, एक नहीं दो नहीं करो 200 समझौते पर स्वतंत्र भारत का निश्चय नहीं रुकेगा। अब एक और पुरानी